अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपकी। उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक है। तो आप लोग देख सकते हैं मैं इस वक्त छत पे मौजूद हूँ अपनी, और मेरे पीछे वो ड्रोन पड़ा हुआ है। तो उसको मैं ज़रा सेटिंग कर रहा हूँ, उसकी रिमोट कंट्रोलर की और ड्रोन की सेटिंग करके तो उड़ाने के मूड में हूँ। पहली बार उड़ाने आ रहा हूँ मैविक मिनी को, तो थोड़ा सा वो हूँ, क्या कहते हैं, घबराया हुआ इसलिए हूँ कि बड़ी महंगी चीज़ होती है, ज़रा सा हवा चल पड़े या ज़रा सा कुछ हो जाए तो ये सोना क्रैश हो जाता है। तो आपसे जैसे कि वादा किया था कि इस व्लॉग में इसकी फ़्लाइट टेस्ट करेंगे, तो हम बिल्कुल करेंगे। रिएक्शन चैनल पर बेगम के साथ मेरी रिएक्शन आया है, वो भी देखें, और व्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रोज़ मैं आपके लिए अच्छा अच्छा कंटेंट ला सकूं। तो आइए ड्रोन को पहले सेट कर लेते हैं, उसके बाद इसकी हम करते हैं फ़्लाइट। रिमोट कंट्रोलर सेट कर लिए, अब हम इसकी ड्रोन को करते हैं, खोल लेते हैं। चिड़िया आज बहुत उड़ रही हैं तो मुझे डर लगा हुआ है। ड्रोन ऑन हो गया, अब हम करते हैं इसके कंट्रोलर को। Playing games when you came and took a seat right next to me. और कह रहा है कि टेक ऑफ परमिटेड है। ये आप देख सकते हैं स्टेबल रहने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हवा चल रही है। हवा चल रही है तो उस वजह से ये स्टेबल नहीं रह पा रहा, तो मैं थोड़ा सा डरा हुआ हूँ। मैंने ट्राई दिया लेकिन हवा बहुत थी और वो इधर उधर झूल रहा था, तो मैंने डर के उतार लिया उसमें। When I fell down, you picked me up. स्टेबल रहने की कोशिश कर रहे हैं।
इसको मैं उतारने लगा हूँ। बहुत तेज़ हवा है, चिड़िया बिल्कुल पास पास मंडरा रही है। थोड़े बहुत शॉट्स निकले, मज़ीद हम इसको किसी ग्राउंड में लेके जाएंगे। तो मेरे पीछे अगर आपको नज़र आ रहा हो इतनी सारी चिड़ियाँ हैं और वो मेरे ड्रोन के बिल्कुल आस पास से होके जा रही हैं। ये हल्की सी चीज़ है, ये ज़रा सी भी इसकी करीब चिड़िया है, इसको टक्कर मार के ये टड़क नीचे गिरेगा। इसका बेहतर यही तरीका है कि मैंने जिस तरह दिल पे हाथ रख के इसको चलाया है, इसका बेहतर तरीका यही है कि इसको आप बहुत बड़े ग्राउंड में लेके जाएं जहाँ घास ही घास हो, वहाँ आप इसको आराम से उड़ाएं। तो अब मैं कोई ग्राउंड देखता हूँ, वहाँ जाता हूँ। अभी बहुत कम शॉट्स निकले, लेकिन सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए शॉट निकालें। देखिए इतनी छोटी सी चीज़ है, ये चीज़ है, तो उस हिसाब से जो ये शॉट्स निकाल रही है वो कमाल है। तो मैं अब नीचे जा रहा हूँ घर। तो जब आपके पास ये व्लॉग आ जाएगा तो आपने इसको जो है ना व्लॉग को लाइक शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें अगर और कंटेंट चाहिए तो, और रिएक्शन चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सो एक और व्लॉग में करेंगे मुलाकात। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।